Welcome to new Metro City Gujar Khan. अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नबील अहमद अब्बासी फ्रॉम मेज़बान रियल एस्टेट और आज हम पहुंच चुके हैं न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की साइट पर। वेलकम टू द बैलेट ऑफ न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान। आज 20 अगस्त 2022 को न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के सेक्टर 1 ब्लॉक ए के अंदर पहली रेजिडेंशियल प्लॉट्स की कटिंग 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला और 1 कनाल की कंफर्म अलॉटमेंट होने जा रही है। 70% सेक्टर ए के प्लॉट्स को आज नंबर दिया जा रहा है। हवा में रहने वाली फाइल्स फाइनली आज ज़मीन पर लैंड करेंगी। लोगों के आने जाने से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा आज के इवेंट में कितने लोगों की इनविटेशन और कितनी शमूलियत है। आइए आपको अंदर लेकर चलते हैं और दिखाते हैं अंदर के मनाजिर। अल्हम्दुलिल्लाह खारियां सरालमगीर की कामयाबी के बाद गुजर खान रावलपिंडी के अंदर यह हमारा पहला स्टेप था और काफ़ी एक्सपेक्टेशंस तो थी हमें, लेकिन मुझे ज़ाती तौर पर इतनी एक्सपेक्टेशंस नहीं थी कि इतना अच्छा रिस्पांस हमें मिलेगा। सब ने बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाया, रोज़गार कमाया और किसी एक ने भी अगर छोटा सा भी कोई लॉस किया हो तो मैं यहाँ स्टेज पे बैठा हूँ, मुझे यहाँ आके क्लेम कर सकता हूँ। मैं वो सामने तक देख रहा हूँ और मुझे एंड तक बंदा नजर आ रहा है। जरूर सर ये कामयाबी मैं आपसे मांग रहा था, ये जज्बा था मेरा, ये कामयाबी थी मेरी जो मैं आपसे चाह रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह हाथ खड़ा करके कहता हूँ इंशाल्लाह ताला ये आप लोग